बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद लतीफ़, यूट्यूब चैनल लतीफ़ की दुनिया में एक बार आपको फिर खुशामदीद कहते हैं। तो इस वक्त जो है मैं खड़ा हूँ सगियाँ पुल पे। मेरे पीछे ये आप देख रहे होंगे सगियाँ का टूल प्लाजा। वेलकम टू लाहौर। तो आज की अपडेट देने के लिए जो है ना मैंने इधर आया हुआ सगियाँ पुल पे, सगियाँ रावी पे। तो दिन के जो है ना तकरीबन 3 बज चुके हुए हैं। तो जो है ना आज की आपको इधर की अपडेट देते हैं। तो चले आए चलते हैं दरिया के ऊपर जाके, फिर आपको देखते हैं कि वहाँ पे पानी की क्या सूरत हाल है, पानी कैसे गुजर रहा है, कम हुआ है, बढ़ा है या उतने ही मिकदार में पानी गुजर रहा है। तो चलते हैं आगे दरिया के ऊपर। ले जी इधर पहुँच गए हैं हम सगियाँ पुल पे, सगियाँ वाली साइड पे। ये जो आपको साइडों पे पुल नज़र आ रहा होगा दरख्त के पीछे में थोड़ा सा, ये चेक करें जी, ये है सगियाँ पुल वाला इलाका। और यहाँ पे जो भी सूरत हाल है, जो यानी कि सुबह जो मैंने आपको व्लॉग के अंदर M2 मोटरवे वाली साइड पे दिखाया था, वहाँ पे भी पानी काफ़ी तेज़ी के साथ गुजरा था, बड़ी स्पीड के साथ पानी जो है ना कल की निस्बत आज ज़्यादा है। और यहाँ पे भी दिखाएं मैं आपको। तो ये देखें, ये जो जहाँ पे लोगों ने भैंसें बांधी हुई थी, यहाँ पे पानी बिल्कुल काफ़ी आगे तक था। वो जो पौधे हैं ना उनसे भी आगे पानी था। लेकिन ये देखें अब इनके जो है ना तकरीबन अंदर दाखिल होने वाला है। ठीक है, किनारों के साथ लगा हुआ है, ये हमारा बंद है। और ये देखें पानी जो है ना बड़ी स्पीड में चल रहा है। और वो सामने वाली आबादी देखें, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, शफीकाबाद वाली आबादी। ये देखें, ये जो घर हैं, ये यानी कि प्लॉट हैं, कुछ खाली घर हैं, छोटे छोटे घर हैं। तो उन घरों के जो है ना सराउंडिंग में पानी चल रहा है। सामने देखें, बिल्कुल सामने आपको नज़र होगा, ये आबादी जो है ना ये शफीकाबाद वाली आबादी है। तो यहाँ पे जो है ना पानी का बहाव बहुत तेज़ है। आज यानी कि समझ लें कि सारा दिन जो है ना पानी बढ़ रहा है, बढ़ता जा रहा है। और अभी जो है ना वो मेरी नाक़िस राय यानी कि नाक़िस रिपोर्ट के मुताबिक जो है, एक मालूमाती रिपोर्ट के मुताबिक जो है ना 1,90,000 क्यूसेक पानी जो है ना ये गुजर रहा है। ठीक है, सगियाँ के मुकाम से। तो अब मैं आपको मज़ीद आगे लेके चलता हूँ, आगे जहाँ पे अक्सर हम जो है ना आपको वीडियो शेयर करते रहे हैं, ब्लॉग में बताते रहे हैं, वहाँ पे जाके दिखाएंगे कि वहाँ की क्या सूरत हाल है। लेकिन ये शुरू में ही पता चल रहा है कि पानी ज़्यादा है। आज पानी ज़्यादा है। आज जो है 28 अगस्त है, बरोज़ जुमेरात 2025। और टाइम जो है तकरीबन कोई कह लें 3:30 से 3:45 बजे के दरमियान जो ये अभी टाइम है। आप आज की अपडेट जो है मैंने आपको बता रहा हूँ। वो सामने आबादी जो है बिल्कुल वो ख़तरे पे है। उनसे यही दरख्वास्त है, गुजारिश है। गवर्नमेंट भी जो है, महकमे भी यही उनसे कह रहे हैं कि आप लोग अपने बच्चों को, फैमिलीज़ को यहाँ से निकाल कर अपने किसी हिफाजती जगह पर चले जाएँ। ये देखें सामने बिल्कुल आबादी आपको नज़र आ रही है शफीकाबाद की। बिल्कुल आबादी के साथ पानी जो है बिल्कुल उनके घरों के साथ, घरों के दरमियान से होता हुआ, छोटे छोटे घरों के दरमियान होता हुआ गुजरता पानी जो है ना आप देख रहे हैं। पूरी वीडियो के अंदर देखें आप, बिल्कुल आपको वाज़ेह नज़र आ रहा होगा। और ये जो जहाँ पे भैंसें बांधी हुई हैं, ये देखें, इनके साथ पानी बिल्कुल टच करके गुजर रहा है। और ये भी देखें, जो ये किनारा है बिल्कुल, ये हमारा हिफाजती बंद है। ये जो सामने बाइक आ रही है, मैं हिफाजती बंद पे खड़ा हूँ, सगियाँ वाली साइड पे। ठीक है, तो ये हिफाजती बंद है जो तकरीबन मेरे ख्याल से शायद कमो पेश 25 से 30 फुट हाइट पे है। ठीक है, लेकिन पानी जो है ना वो बिल्कुल किनारों के साथ जो है ना लगने वाला है। और ये जहाँ पे भैंसें लोगों ने बांधी हुई हैं दरिया के ऊपर, जो उनकी हवेली हैं, वो हवेलियाँ जो है ना इनसे खाली करा ली हुई हैं। ठीक है, और पानी जो है बिल्कुल इनके साथ टच होके गुजर रहा है, ये किनारा और ये हिफाजती बंद। और ये देखें बिल्कुल, ये आप मुकम्मल व्यू देखें सगियाँ पुल का, सगियाँ वाली साइड, ये दरिया रावी का। 28 अगस्त बरोज़ जुमेरात 2025। और टाइम जो है इस वक्त तकरीबन जो है ना वो 3:45 के करीब टाइम है। तो ये देखें जो है ना पानी का मुकम्मल तौर पर आपको नज़र आ रहा होगा कैसे गुजर है, बड़ी तेज़ी के साथ बह रहा है। और काफ़ी जड़ी बूटियाँ जो है ना ये बहती हुई किसी पीछे देहातों में से, किसी नदी नालों से गुज़रता हुआ पानी रेला ये गुज़र रहा है। और रात को बहुत ज़्यादा शदीद ख़तरा था लाहौर के अंदर, लेकिन रात तो अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खैर व आफियत के साथ गुज़र गई। लेकिन अब जो दिन की सूरत हाल है, दिन की सूरत हाल जो है वो इस वक्त बड़ी डेंजरस बनी हुई है यहाँ पे। लेकिन मेरा हरगज़ ये आपको खौफज़दा करने का बिल्कुल नहीं है मेरा नीयत। लेकिन नीयत जो मेरी इस वक्त आपको बता रहा हूँ, मैं अपडेट दे रहा हूँ कि इस वक्त जो है ना पानी की सूरत हाल, ये जो है ना हवेलियों
से पहले पानी बहुत दूर था, अब ये देखिए किनारों पर लगा हुआ है पानी। लीजिए हम पहुंच गए उस जगह पे, उस लोकेशन पे जहाँ पे जो है ना हमने 2-3 व्लॉग जो है ना वो अपलोड किए थे, ठीक है। तो ये वो जगह है जहाँ पे हमने बैठ के वीडियो बनाई थी, वो काफ़ी अंदर चले गई है, ठीक है। ये देखें पानी जो है ना काफ़ी, पिछली वीडियो में आप लोग अंदाज़ा कर सकेंगे कि पानी जो है ना काफ़ी जो है ना वो ज़्यादा है, और पानी जो है ना वो देखें कितना बाहर आ चुका हुआ है, ठीक है। जबकि पहले कल जो है ना पानी काफ़ी अंदर था। तो ये सामने आबादी जो है वो सामने आपको दिखाई दे रहे होंगे, छोटे छोटे घर जो है ना उनके अंदर पानी दाखिल हुआ है। ये देखें जूम करके मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको नज़र आ जाएगा सामने शफीकाबाद वाली आबादी, और ये सामने जो है सगियाँ पुल, और ये हमारा हिफाजती बन है ये, ठीक है। ये हमारा हिफाजती बन है और ये पानी है। ये देखें आप लोग अंदाज़ा करें कि कितना फ़र्क है हिफाजती बन और ये पानी का जो किनारा आखिरी। तो ये अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह ताला। लेकिन ये पानी जो है ना इतना कुछ नहीं कहता, गुज़र रहा है, इंशाल्लाह गुज़र जाएगा खैर वाफ़ी के साथ। लेकिन अगर मज़ीद जो है ना पानी ना बढ़े तो, लेकिन जो है सूरत हाल बहुत ख़राब है पाकिस्तान के अंदर, ख़ासकर सूबा पंजाब के अंदर। जो हमारे जहाँ पे दरिया सतलुज, दरिया चनाब और दरिया रावी बह रहे हैं, जहाँ जहाँ से गुज़र रहे हैं नदी नाले में से, यानी कि इनके साथ जो लिंक है हमारे ज़फ़रवाल, शकरगढ़, नारोवाल, सियालकोट के जो देहात हैं वो ज़ेरे आप चुके हुए हैं, काफ़ी वहाँ पे नुकसान हो चुका हुआ है। तो अल्लाह ना करे यहाँ पे भी कोई ऐसी सूरत हाल बने, अल्लाह पाक हिज़्ज़ो मान में रखे। तो लेकिन यानी कि अब जो मेरा मुख्तसर कहने का मकसद ये है कि पानी जो है बढ़ रहा है, पानी की मिकदार जो है ना बढ़ती जा रही है, पानी बढ़ता जा रहा है। लेकिन अल्लाह खैर करे, हम अल्लाह ताला के ज़रूर यही दुआ करते हैं कि पानी जो है ये जो रेला गुज़र रहा है 1,90,000 का कमो पेश ये गुज़र जाए खैर वाफ़ियत के साथ। तो जो सुबह की मैंने आपको वो व्लॉग दिखाया था वो था M2 लाहौर का टूल प्लाजे का, और ये जो हमारा इलाका ये हमारा सगियाँ वाला एरिया है। ये सामने आबादी आपको नज़र आ रही है, छोटी छोटी ये जो है ना फैक्ट्री एरिया है। और ये जो कुछ लोगों ने जो है ना भैंसों के लिए अपने हवेलियाँ वगैरह बनाई हुई हैं, लेकिन पानी जो है ना काफ़ी ज़्यादा आगे किनारों की तरफ आ गया चुका हुआ है। तो जो है ना ये हमारा हिफाजती बन है, ये चेक करें जी। और ये जो भैंसें हैं जो पीछे मैंने दिखाया था आपको हवेलियाँ, वहाँ से भैंसें निकाल कर ये जो है ना खुश्की वाली जगह पे ले आए लोग, तो अच्छी बात है। और ये हमारी ये आबादी है सगियाँ वाली साइड पे बिल्कुल करीब, जो हिफाजती बंद के साथ ही हैं। अल्लाह करे इनको कुछ ना हो, ठीक है, अल्लाह इनको सलामत रखे। तो पानी जो है ना तेज़ी के साथ बहता हुआ गुज़र रहा है, जा रहा है। तो आगे जो है मज़ीद हम नहीं जा सकते, अल्लाह पाक खैर करे। ये देखें क्या क्या चीज़ें जो है ना पानी के अंदर बह रही हैं, ये देखें कैसे क्या क्या पता नहीं क्या क्या चीज़ें जो है गुज़र रही हैं। कोई लकड़ी है, कोई जो है ना घास वगैरह है, जड़ी बूटी हैं, वो बहती हुई गुज़रती हुई जा रही हैं। तो पानी की जो है ये सूरत हाल जो है मैंने अपनी लाइफ के अंदर बचपन में 1988 में पानी आया था, सैलाब आया था लाहौर के अंदर, जो है ना वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह था, बड़ा नुकसान हुआ। लेकिन 1988 के बाद जो है कमो पेश ये तकरीबन 38 साल के बाद जो है ना ये सूरत हाल है आज की। यानी कि उसके बाद 38 सालों के बाद जो है ना ये दरिया रावी में पहली बार 38 सालों के दरमियान जो है ना पहली बार इतना पानी जो है ना बह रहा है। तो पहले ये खुश्की होता था, नदी नालों का पानी था, गंदा पानी गुजरता था। लेकिन ये फ्लड का बारिशों का पानी है जो इंडिया ने पानी छोड़ा है, अपने डैम जो है ना खोल दिए हैं, उनसे भी पानी जो है ना वो बर्दाश्त नहीं हो रहा था, वो ख़ुद भी डूब रहे हैं। तो जो है हमारी जो परेशानी है वो बढ़ रही है सूरत हाल को देखते हुए। लेकिन हम अल्लाह के हज़ूर यही दुआ गो करेंगे कि या अल्लाह अपने हिफ्ज़ो मान में रखना, हमें अपनी हिफाजत में रखना। और बादल भी जो है ना रोज़ ही जो है ना वो बादल बनते हैं, यानी कि देखें आसमानों पे अभी भी जो बादल है काफ़ी गहरे छाए हुए हैं, और ना जाने कभी किस टाइम पे बारिश हो जाए। ये यकीनी तौर पर ये कुदरती आफत है, अल्लाह का इम्तिहान है। इंशाल्लाह जो है ना ठीक मामला हो जाएंगे। अच्छा, ये मैं जो आपको ये जहाँ दिखा रहा हूँ ये वीडियो के अंदर जहाँ पे पानी खड़ा है, ये जो है ना आप देख रहे हैं, ये तो ये वो जगह जो ईद उल अज़हा पर जो है ना इस साल मंडी लगी थी जानवरों की, यहाँ पे काफ़ी रौनक थी। और ये वही जगह है जहाँ पे अब पानी
आ चुका हुआ है। ठीक है, ये वही जगह है। तो देख रहे हैं ये वो जगह थी जहाँ पे ईद उल अज़हा पर 2025 के अंदर सगियाँ का इलाका, जहाँ पे मवेशी मंडियाँ लगी हुई थी, और ये उसी जगह पे पानी जो है ना आ चुका हुआ है। ठीक है।